एक लड़का कहीं जा रहा था तभी उसे पुराना लैपटॉप दिखाई देता है। इसके पापा का है। वह सोचता, अगर यह चल जाए तो मेरे पापा के पुराने यादें ताजा हो जाएंगे। इसके लिए वह जी जान से इस लैपटॉप को बनाने का प्रयास करता है। सबसे पहले यह ऊपर में जमे परत को ब्रश की सहायता से साफ करता है। उसके बाद सभी पुर्जों को खोलता है। इनमें से प्रोसेसर और मदरबोर्ड को अलग अलग करता है और मदरबोर्ड के पार्ट्स को एक लिक्विड में डालता है जिससे सारे जंक और मैल निकल जाते हैं। साथ ही लैपटॉप के स्क्रीन गार्ड को भी निकालता है, उसे भी अच्छे से साफ करता है। क्या यह लड़का इस लैपटॉप को चालू करने में सफल रहेगा? रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की शॉर्ट्स में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और जैसे ही चार्ज लगाकर लैपटॉप ऑन करता है, यह लैपटॉप चालू हो जाता है और यह बहुत खुश हो जाता है।